नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ हैं नयना मैडम जी। जी मैम, बताइए आपको क्या परेशानी थी? मुझे वैसे तो पहले मैं नी के लिए आई थी, और अभी वो पूरा हिप तक उसका स्ट्रेच हो रहा था। हाँ, तो 3-4 कमर। दिन से कमर तक मतलब खींच रहा था। ठीक है। और यहाँ आने के बाद फिर अभी मैं मतलब 100% मुझे ओके लग रहा है। ठीक है, कितने दिन में लग रहा है आपको? अभी ये आज 6 दिन हो गए मुझे। ठीक है, आप संतुष्ट हैं ट्रीटमेंट हाँ से? हाँ, बिल्कुल संतुष्ट हूँ। कुछ बोलना चाहते हैं? आप तो खैर पहले भी आए हैं मेरे पास नी के लिए, हाँ, कमर के लिए। हाँ, हाँ। आपकी फैमिली से भी आए हैं, तो हाँ, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? नहीं, बढ़िया रहा। आप जितनी बार भी आए हैं, आपको सेटिस्फैक्ट्री आंसर रिजल्ट मिला या नहीं मिला? सेटिस्फेक्शन मिला है, बिल्कुल सेटिस्फेक्शन। ट्रीटमेंट के जैसे आपने और कहीं भी ट्रीटमेंट लिया हो इसके पहले कभी? नहीं कभी ऐसे। मतलब जब से आ रहे हो इसके हाँ। अलावा पहले कभी लिया हो तो? पहले ऐसे कम ही लिया है हाँ, वैसे। तो आपको मतलब ऐसा डिफरेंस कर सकते हैं आपकी यहाँ पर क्या चीज़ अलग है जो हमको अलग बनाती है दूसरों से? नहीं, अच्छा है, ट्रीटमेंट तो अच्छा है, सभी अच्छा लगा मुझे। ओके। सेटिस्फेक्शन मिला। ओके, थैंक यू मैम। ओके, थैंक यू।